करवट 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 नीचे वाला ऊपर वाला पैर मोड़ दीजिए और मोड़िए इसको ध्यान दीजिए नीचे इसको फंसा दीजिए दोनों में उंगलियों में फंसा दीजिए इसको ऐसे लटका के रखें नहीं गिरोगे मैं सामने खड़ा हूँ लूज सीधा हो जाए अभी इस साइड करवट लेंगे इधर से ढीला छोड़िए और ढीला छोड़िए सीधे सीधे